क्या आप जानते हैं बारिश के पानी में ट्रेन पहिए फिसलते क्यों नहीं है? और ट्रेन को भारी सामान लेकर ऊंचाई पर चढ़ना हो तो वो ऐसे रास्ते पर कैसे चल लेती है? ऐसे में ट्रेन की पटरी और पहिए के बीच पकड़ बनाने के लिए इंडियन रेलवे कौन सा तरीका इस्तेमाल करता है, चलिए जानते हैं। दोस्तों, जब बरसात के मौसम में रेलवे ट्रैक पर फिसलन बढ़ जाती है तो ट्रेन को किसी भी चढ़ाई पर चढ़ाने के लिए इंजन की फुल पावर लगाने पर भी ट्रेन आगे नहीं बढ़ती है, क्योंकि उस समय पटरी और पहिए के बीच ग्रिप नहीं बन पाती है। इसीलिए इंजन के आगे एक सैंड बॉक्स लगाया जाता है जिसमें रेत भरी जाती है, और जब इंजन के पहिए फिसलते हैं तो एयर प्रेशर की मदद से उनके पास रेत को गिराया जाता है, जिससे पटरी और ट्रेन के बीच मजबूत पकड़ बन जाती है।